हाय गाइज, मेरा नाम विकी समटा है और आप देख रहे हैं हिमज़ारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को। सो भाई अभी आप लोग देख सकते हैं, मेरे को थोड़ा आराम से बोलना पड़ेगा क्योंकि मैं हूँ अभी इस घने से जंगल में। आप देख सकते हैं चारों तरफ कितना घना जंगल है और मैं बिल्कुल अकेला हूँ यहाँ पर। सो मैं यहाँ पर आया था कुछ लकड़ियाँ इकट्ठी करने, पर अभी बहुत मतलब संध्या होने वाली है। आप देख सकते हैं सूरज पूरी तरह से डूब चुका है और मेरे को मैं ना वहाँ पीछे पर्रे था, लेकिन यहाँ पर मेरे को इस साइड में कुछ अजीब और गरीब आवाज़ें सुनाई दी, इसलिए मैं अरे आ गया। मैं कहा देखता हूँ ज़रा क्या है। तो अभी तक तो भाई कुछ यहाँ पे दिखा नहीं है, बट मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कुछ दिख जाए, क्या होगा वो। ऐसे मैं डरता नहीं हूँ, पर जब कुछ सामने से झपट जाएगा तो भाई डर तो अपने आप लग जाएगा, है कि नहीं। सो गाइस, आप लोग देख सकते हैं चारों तरफ कितना घना जंगल है और कितना ज़्यादा डरावना है ये। और अकेले इस जंगल में आना मतलब बहुत ज़्यादा रिस्की काम है। तो आप लोग कुछ भी इस तरह का ट्राई करने की कोशिश मत करना। और आपको एक चीज़ दिखाता हूँ मैं, ये देखो, पहाड़ी लोकल सांप। ये बिल्कुल सांप की शेप में होता है और इसकी बहुत गंदी स्मेल है गाइस। और मैंने सुना है कि अगर इसको हम मतलब बॉडी से टच करते हैं ना, ये वाली चीज़, और इसका जो ये वाला है ना सांप की पूंछ जैसी है आगे वाली, अगर इसको हम टच करते हैं ना तो इससे खारिश हो जाती है। मतलब ये इतना जहरीला होता है। तो ये बिल्कुल सांप जैसा ही है और शेप भी देखो आप, बिल्कुल सांप जैसा ही है। तो इस तरह की भी आजकल बूटियाँ यहाँ पर उगी हुई है और मैं पता नहीं क्यों आया हूँ। अरे मेरे को यहाँ पर आवाज़ सुनाई दी क्योंकि मैंने सुना है 2-3 दिन से कि इधर इस इलाके में जो है वो तेंदुआ घूम रहा है भाई। तो मेरी बहुत इच्छा है कि तेंदुए को नज़दीक से देखूं, बट मैं तभी परे से भी आया था कि भाई शायद मतलब अभी दिख जाए, मेरे को मिल जाए तेंदुआ। क्योंकि उतनी रात अभी नहीं हुई है तो अटैक तो नहीं करेगा भाई इस टाइम पे वो। अब करेगा भी तो फिर तो कुछ नहीं कर सकते, बट मेरे को लगता है कि अटैक तो नहीं करेगा यार। सो यहाँ पे तो कुछ नहीं है। हो सकता है जैसे मैं बोल रहा हूँ शायद उस वजह से वो भाग गया हो या निकल गया हो। तो अभी कम बोलते हैं और धीरे बोलते हैं। सामने देखो गाइस, वहाँ पे कुछ तो था, शायद लोमड़ी थी। वो सही से दिखा नहीं, बट वो एकदम से भाग गया भाई। तो मेरे को भी हल्का सा ही दिखा, बिल्कुल उसकी पूंछ दिखी मेरे को जब वो वहाँ से निकला। ये जो पत्थर दिख रहा है वहाँ उसके नीचे से वो परे भागा। बहुत अब तो डर लग रहा है यार थोड़ा थोड़ा मेरे को भी। जैसे जैसे शाम हो रही है वैसे वैसे डरावना होता जा रहा है जंगल। और मैं जिस काम के लिए आया था वो काम कर नहीं रहा हूँ और मैं कुछ और ही काम पे लग गया। ये देखो वहाँ पे एक गुफा है भाई साहब, उधर से जाना बहुत रिस्की होगा गाइस यार। जाऊँ कि नहीं, जाके देखते हैं यार। क्या हो सकता है गाइस उस गुफा में। वहाँ पे गुफा है गाइस, इन झाड़ियों के पीछे। कुछ आवाज आ रही है, कुछ आवाज आ रही है इस साइड से। बहुत अजीब सी कुछ आवाज़ आ रही है इस साइड से। अब पहले इस साइड में था तो इस साइड से आवाज़ आ रही थी, अब इस साइड से आवाज़ आ रही है जहाँ से मैं अरे आया हूँ। रुको। सो गाइज, ऊपर आते आते यहाँ पर ये खूबसूरत सा छोटा सा मैदान जैसा है और काफ़ी बढ़िया इलाका है यार ये। यहाँ पे ये बिच्छू है, ये बिच्छू बूटी, वो वाला बिच्छू नहीं, वो वाला बिच्छू। एक तो होता है ना मतलब वो जो जानवर होता है छोटा सा वो बिच्छू, बट ये वाला बिच्छू, ये दूसरा बिच्छू है। अगर इसमें हल्का सा भी टच कर गए ना भाई तो मरने वाली हालत हो जाती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर। और ये छोटा सा यहाँ पर मैदान जैसा है। और यहाँ पर देखो कितने बड़े बड़े पेड़ है गाइस, काफ़ी बड़े बड़े पेड़ हैं आसपास में। और सामने का नज़ारा कुछ ऐसा है। अभी बहुत ज़्यादा थकावट होगी और इस पेड़ का तना देखो गाइस कितना मोटा है, कितना बड़ा तना है।
आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा। आपको एक सब्जी दिखाता हूँ मैं, लोकल पहाड़ी सब्जी। ये रही, ये जो है गाइस ये सब्जी के काम आते हैं। बहुत टेस्टी सब्जी बनती है इसकी, और ये सिर्फ़ और सिर्फ हिमाचल के पहाड़ी जंगलों में पाए जाते हैं भाई। यहाँ पर तो थोड़े बहुत ही है, वरना तो मैं घर के लिए सब्ज़ी के लिए ले जाता अगर बहुत सारे मिलते, पर यहाँ पर बहुत कम है क्योंकि लोग आते जाते रहते हैं दिन को, तो ले जाते हैं, काफ़ी लोग ले जाते हैं, तो बचे नहीं है। ये है, ये छोटे से हैं, तो मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए ही उठाए हैं, बाकी तो मैं तोड़ता भी नहीं क्योंकि फिर ऐसे ही फालतू में नुकसान हो गया। सो गाइस यार, यहाँ से परे जाने के लिए काफ़ी ज़्यादा घना जंगल है, और रास्ता भी इधर से ही है, जाना भी इसी रास्ते से पड़ेगा। आप देख सकते हैं कितना घना जंगल है, और काफ़ी ऊंचे ऊंचे पेड़ है, देख सकते हैं आप। तो अगर इसमें वो तेंदुआ मिल गया ना भाई मेरे को, तो मैं भाग भी नहीं पाऊँगा किधर को। ये देखो चारों तरफ पेड़ ही पेड़, वो भी इतने घने घने पेड़ कि बंदा कंफ्यूज हो जाए किधर को जाऊँ, किधर से आया था। अब यहाँ से ये वाला रास्ता भी ब्लॉक है, अब नीचे की तरफ जाना पड़ेगा थोड़ा। अबे यार, यहाँ फिर फंस गया गाइस यार, यहाँ से कहाँ जाऊँ? एक सेकेंड, शिट भाई, वहाँ ऊपर से फिसल के आया और यहाँ पे नीचे आ गया। इतने शुक्र है कहीं लगी नहीं, बट बहुत ज़्यादा रास्ता थोड़ा फिसलने वाला है, और साथ में आप देख सकते हैं पैरों में चप्पल है, तो चप्पल में चलना और भी ज़्यादा मुश्किल होता है। और अभी थोड़ा यहाँ पर खुला सा मिला है, और यहाँ पर उजाला काफ़ी है क्योंकि पेड़ जो है वो इस साइड है, इस साइड भी थोड़ी दूर ही है पेड़। मेरे जहाँ पर मैं खड़ा हूँ अभी, यहाँ पर एक सही से उजाला आ रहा है, तो आगे जाने का मन ही नहीं कर रहा, ऐसा लग रहा है यहीं रहूँ इसी उजाले में। लेकिन जाना तो पड़ेगा। ओ भैंस की टांग। गाइस आप देख सकते हैं, धोखा दिया भाई, जैसे मैंने पैर टिकाया ये पूरा का पूरा नीचे धंस गया। अगर ये पेड़ वहाँ पर नहीं होता, इसके सारे में मैं नहीं टिका होता, तो मैं पूरा अंदर घुस जाता भाई पूरा। सो गाइस, जिस चीज़ के लिए एक्चुअली मैं गया था वो तो नहीं दिखा, वो तो नहीं मिला, पर डर काफ़ी लग रहा था भाई, क्योंकि तेंदुआ बहुत डेंजरस होता है, मैंने सुना है। अगर वो सामने आ भी जाए तो वो झपट भी जाता है, तो ऐसा तो कुछ हुआ नहीं, बट उधर से आवाज़ें आ रही थी। बट वहाँ से क्लियर हुआ थोड़ा मेरे को, जब मेरे को लोमड़ी दिखी तो मेरे को लगा कि शायद तेंदुआ तो नहीं होगा इधर, शायद हो सकता है कि लोमड़ी ने कुछ अलग तरीके की आवाज़ निकाल दी हो जिससे मेरे को लगा कि तेंदुआ है। सो आई होप आप लोगों को वीडियो थोड़ा अच्छा लगा होगा, तो लाइक करो, शेयर करो, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में कुछ और बेहतरीन कंटेंट के साथ। जय श्री राम, जय हिंद। हाय, बहुत थक गया यार।